हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो आज हम सीखने वाले हैं कि अपने व्हाट्सएप की हम रिंगटोन कैसे बदल सकते हैं। तो आप व्हाट्सएप पे जाइए, आप सेटिंग पे जाइए और उसके बाद यहाँ पे आप नोटिफिकेशन पे जाइए, रिंगटोन। यहाँ से आप अपनी रिंगटोन सेट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे लगा रखी है यारी रिंगटोन। और ये जो है, ये नोटिफिकेशन वाली रिंगटोन है, वो कॉल वाली है, यानी कि वीडियो कॉल। मैंने यहाँ पे ये वाली रिंगटोन लगा रखी है। और ये नोटिफिकेशन थीम रिंगटोन है। ये नोटिफिकेशन टोन है, वो थीम टोन है। यहाँ पे मैंने ये नहीं देखी थी, यहाँ पे अब मैं लगा देता हूँ। थोड़ी अलग से लगाऊंगा मैं। रिज्म के नाम से थी, रिज्म वो थोड़ी अच्छी लग रही थी मेरे को ये रही। यहाँ पे रिंगटोन लगा दी सनराइज व्यू हार्प। और यहाँ पे हम वापस जाएंगे तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें, चैट, एंट्री इन सेंड। तो यहाँ पे हम वॉलपेपर देखते हैं इसका। अगर आपको अपना ये जो थीम होती है, तो लोग इसके पीछे लगा देते हैं वॉलपेपर और आगे नोटिफिकेशन दिखते रहते हैं। यहाँ पे हम माई फ़ोटोज़ में भी थीम देख सकते हैं, और ब्राइट, डार्क, और बाकी अपनी तरफ से, इनके ऐप की तरफ से ही बहुत सारी थीम है। जैसे कि मैं ये थीम लगा देता हूँ, तो आपका कुछ ऐसा आएगा। जब मैसेजेस आएंगे आपकी थीम दिखेगी, सेट वॉलपेपर। हम फॉन्ट साइज लार्ज कर देते हैं, ये ज़्यादा अच्छा लगता है। थीम लाइट, डार्क। ये आपका ये ऐसा हो जाएगा जैसे कई लोग रखते हैं लाइट, मतलब यहाँ का वाइट हो जाएगा। सिस्टम डिफ़ॉल्ट मतलब वही। तो हम डार्क पे कर देते हैं, डार्क ज़्यादा अच्छा लगता है। ऐप लैंग्वेज, यहाँ से आप अपने फ़ोन की लैंग्वेज भी बदल सकते हो, मतलब व्हाट्सएप की। तो फिलहाल इंग्लिश ही है। चैट बैकअप, अगर आप अपना पुराने चैट देखना चाहते हो तो यहाँ से आप यहाँ पे बैकअप वाले बटन पे क्लिक कर सकते हो। चैट हिस्ट्री, अगर यहाँ सारी चैट आप एक साथ क्लियर करना चाहते हो सबकी, तो यहाँ पे क्लियर ऑल चैट्स का बटन है। Thank you for watching this video. Like, share and subscribe.